bird. See how it's talk. Chow, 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 chow. बर्ड बनाने के लिए हमें एक पेपर चाहिए। उस पेपर को हम लोग कोनों टू कोनों मिला देंगे और फिर लाइन बना देंगे। और फिर हम लोग मार्कर से बना देंगे। और हाँ, याद रहे हमें इसको बीच से नहीं जोड़ना है। और फिर उसकी चोंच बना देंगे। ये पूरी आपको एक बात याद रहे कि पूरी बर्ड सिमेट्रिकल होनी चाहिए थी, क्योंकि जो हमने लाइन बनाई थी उस लाइन के आधी इधर और आधी इधर, तो हम लोग ऐसे मोड़ लेंगे और सीजर लेके इसको और हम लोग इसकी चोंच में बीच में कट लगा देंगे। लगाने के बाद हमें इसको फोल्ड करना है। सबसे पहले हम लोग इधर को फोल्ड कर देंगे और इसको भी इधर फोल्ड कर लेंगे इधर। और हाँ, जितना आप लोग इसको डार्क करेंगे उतना ही आपकी चोंच अच्छी बनेगी। और फिर चोंच के फोल्ड होने के बाद हम लोग इसको खोल देंगे और उल्टी साइड से फोल्ड करेंगे। और उल्टी साइड से फोल्ड करते समय हम लोगों को चोंच को सपोर्ट भी देना है, जिससे ये खुले भी। और फिर अच्छे से हम लोगों की इसकी डार्क कर देंगे चोंच। अच्छे से फोल्ड करके हमें वी शेप चोंच को कर दें। फोल्ड करने के बाद यहाँ पे वी शेप आ जाएगा। वी शेप आने के बाद हम लोगों को ग्लू की जरूरत है। ग्लू से हम लोग और हम लोग इसको थोड़ा सा नहीं करेंगे जिससे ये खुल जाए। चोंच के पास हम लोग ज़्यादा ग्लू नहीं लगाएंगे, नहीं तो फिर चिड़िया की चोंच चिपक जाएगी और बोल नहीं पाएगी चिड़िया। हमने ग्लू लगा ली है और फिर हम लोग उसको दूसरे पेपर पे चिपका देंगे। अगर नीला और पीला हो तो और भी बेस्ट, अच्छा लगेगा। और फिर हम लोग इस साइड में भी लगा देंगे। और फिर ग्लू इधर मैंने ग्लू लगा चुकी हूँ। और फिर ग्लू लगाने के बाद हम लोग इसको चिपका देंगे।
अगर आपकी चिड़िया की चोंच ना खुली हो तो आप किसी 7 चीज से कर सकते हैं। वैसे मेरी तो खुली है, देख लीजिए। और आपको चेक करके और आप पहले चेक कर लें कि ये खुली है कि नहीं। खुली, देखिए। पर चेक करूं बोले कि नहीं। देखिए मेरी चिड़िया आपसे कुछ कहना चाहती है। कृपया इस वीडियो को लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें।